हेलो फ्रेंड्स, आपकी अपनी रसोई में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे सर्दी खांसी जुकाम कफ पुराने से पुराना हो इनके लिए बहुत ही टेस्टी एक रेसिपी। इनके अलावा यह कम से कम 100 बीमारियों को आपको बचाएगी। तो रोजाना आपको एक गोली टॉफ़ी की तरह चूसना है और सारी बीमारी ख़त्म। तो पूरा वीडियो ज़रूर देखना कि आपकी कोई भी चीज़ छूटे ना, वो आप परफेक्ट इसे बना सके। ये मैंने 100 ग्राम अदरक लिया है। अदरक को हम छील लेंगे। अदरक को आपको इसी तरह का अदरक जो आ रहा है एक देसी वाला वही लेना है। एक आता है जिनमें छिलके बहुत कम होते हैं या छिलके होते ही नहीं है, वो वाला नहीं लेना है, ये ज़्यादा असरदार होता है। तो अदरक को मैंने छील लिया है। फ्रेंड्स, अदरक है ना इन्फ्लामेटरी एजेंट में रूप में कार्य करता है। बवासीर में होने वाली सूजन को कम करने में मदद करता है। तो इसके बारीक बारीक पीस कर लेंगे हम अदरक को सारे काट के। फ्रेंड्स, अदरक है ना बहुत ही फायदेमंद है। दांतों का दर्द ठीक करता है, सर्दी खांसी को ठीक करता है, तो सिर दर्द में राहत मिलती है, वो पाचन तंत्र सुधारता है। तो इस अदरक को हमें मिक्सर जार में डाल के पीसना है और इसे बारीक पीसना है, बिल्कुल भी मोटा नहीं होना चाहिए, नहीं तो अच्छा नहीं लगेगा ये। तो इसे मैंने बारीक पीस लिया है, देख सकते हो बिल्कुल बारीक है। ये मैंने एक पैन लिया है, इसमें मैं 150 ग्राम गुड़ डालूंगी। गुड़ को मैंने हल्का सा तोड़ लिया है। गैस को मैंने लो पे रखा है। अब गुड़ को इसमें हल्का सा पिघलने देंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने इस गुड़ में 1 चम्मच पानी डाला था कि जल्दी मेल्ट हो जाए। आप भी इसी तरीके से करना। तो फ्रेंड, गुड़ के क्या फ़ायदे आपको मैं बताती हूँ। गुड़ की तासीर है ना गर्म होती है, लेकिन इस सर्दी जुकाम के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। कितना भी पुराना जमा हुआ कफ हो ना, वो निकल जाता है, छाती में फेफड़े में कहीं भी हो। तो फ्रेंड, गुड़ से पेट भी साफ रहता है, खट्टे डिकार भी नहीं आती है, और जोड़ों के दर्द होता है उसमें भी बहुत ही फ़ायदा होता है। इस एक जो मैं बना रही हूँ वो कई बीमारियों का इलाज है। जो पिसा हुआ अदरक है इसमें डाल देंगे। फ्रेंड, मैं एक एक चीज़ करके इसमें ऐड करूँगी, तो आप पूरा वीडियो ज़रूर देखना, नहीं तो आपकी चीज़ें छूट जाएगी और जो चीज़ मैं बना रही हूँ आपकी सही से बन नहीं पाएगी। इनमें 8 से 10 काली मिर्च का पाउडर डालेंगे, इससे ज़्यादा नहीं लेना है। काली मिर्च सर्दी जुकाम में तो फ़ायदा करती है, इसके अलावा गले में जो खराश होती है उनके लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होती है। तो 1/4 चम्मच मैं इसमें भुना हुआ जीरा डालेंगी। भुने हुए जीरे के बहुत ही फ़ायदे हैं फ्रेंड्स, लेकिन एक फ़ायदा ये भी है कि पुरानी जो सर्दी खांसी होती है ना, उसे वो जड़ से ख़त्म कर देती है, चाहे कितनी भी पुरानी क्यों ना हो। इनमें 2 इलायची के पाउडर डालेंगे। इलायची का पाउडर है ना ठंडी तासीर इनकी होती है। जो खांसी में गला बहुत ही छिल जाता है, जो दर्द होने लगता है, उनमें ये बहुत ही राहत पहुंचाती है, बहुत ही आराम मिलता है इलायची से। 1/4 चम्मच काला नमक डालेंगे। काला नमक बहुत ही फायदेमंद रहता है, पेट साफ रहता है। सीने में जलन हो, पेट फूलने की समस्या हो, उसे भी दूर कर देता है और इसमें टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आएगा। ये बच्चे तो जो काढ़ा वगैरह नहीं पीते ना, इसे मांग मांग के खाएंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, ये हमारा पूरी तरीके से बन चुका है, देख सकते हो कितना गाढ़ा हो गया है। आप चाहे तो इसे एक बर्तन में डाल के थोड़ा सा चेक कर सकते हो, जैसे गोली सा बन जाए। तो गैस को हम बंद कर देंगे। 1 चम्मच नींबू का जूस डालेंगे। नींबू का जूस आपको बाद में ही डालना है, पहले नहीं डालना है, नहीं तो क्या है कि इसमें कड़वापन आ जाएगा। ये मैंने बटर पेपर लिया है, इस पे मैं निकाल दूंगी इसे हल्का ठंडा होने देंगे, जैसे हम छू सके। तो ये हल्का गर्म है, पूरी तरह ठंडा नहीं करना है। इसे थोड़ा सा लेके गोली बनाएंगे इसकी। तो देख सकते हो गोली हमारी रेडी हो गई। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हो तो छोटी छोटी गोली इस तरीके से बनाएं। अपने लिए बना रहे हो तो थोड़ी सी बड़ी साइज रखें इसकी। इस तरह सारी गोली रेडी करेंगे। फ्रेंड्स, ये गर्म हो तभी बनेगी, ठंडी हो जाएगी तो नहीं बन पाएगी। 1 चम्मच बुरादा लेंगे खांड का, इसे तगार भी बोलते हैं, आप किस नाम से जानते हो। इनमें जो हमने गोलियां बना के रखी है वो सारी इसमें कोट कर लेंगे।
फ्रेंड्स चीनी का वही मतलब है जो तगार हमने लिया है इसका, कि इसमें अगर कोट कर लेंगे ना गोलियों को तो ये आपस में चिपकेगी नहीं और आप इसे लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हो, एक साथ ज़्यादा बना के। और बच्चों को भी खिलाओगे तो बच्चों को पता नहीं चलेगा कि किस चीज़ की गोली है। वो बहुत ही सारी फ़ायदे करेगी। अभी सर्दी जो शुरू होने वाली है, जो बदलते मौसम में परेशानी रहती है, उनके लिए बहुत ही फ़ायदे बने हैं। तो पहले से ही क्यों ना तैयारी कर ले, जो बीमारी हो ही ना हमें। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारी गोली रेडी है। देख सकते हो कितनी अच्छी लग रही है देखने में। वैसे गोली मार्केट में लेने जाओगे तो बहुत महंगी मिलती है, और घर की बनी शुद्ध भी होती है। तो आप इससे ढेर सारी बना के रख ले स्टोर करके, जिसे खांसी जुकाम कफ होगा पुराने से पुराना जमा हुआ तो निकल जाएगा। अगर नहीं होगा तो उसे होगा ही नहीं ये बीमारी। तो आप रोज़ाना एक गोली ज़रूर इसे खाएं, वो कई बीमारियों से बचाएगा, सिर्फ खांसी जुकाम से नहीं। इसमें कई सारी बीमारियों का इलाज है, कम से कम 100 बीमारियों का इलाज है। तो एक बार ट्राई ज़रूर करना। पसंद आए तो लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। लेटेस्ट वीडियो के लिए घंटी पे क्लिक करना। अब हम मिलेंगे आगे की रेसिपी में, तब तक के लिए थैंक यू।